दो मुंह वाली चिड़िया। एक जंगल में एक चिड़िया रहती थी जिसके दो मुंह थे। दो मुंह होने के कारण वह बहुत ही विचित्र दिखाई देती थी। एक दिन वह चिड़िया जंगल में भोजन की तलाश में इधर उधर उड़ रही थी। अचानक चिड़िया के दाएं मुंह की नजर एक लाल फल पर पड़ी। उसके मुंह में पानी आ गया और वह तेजी से उड़कर लाल फल खाने लगी। अब चिड़िया का दायां मुंह बड़े स्वाद से फल को खा रहा था। बायां मुंह बेचारा बार बार दाएं मुंह की तरफ देख रहा था। दायां मुंह चुपचाप मस्ती से फल खा रहा था। बाएं मुंह ने दाएं मुंह से प्रार्थना की कि मुझे भी थोड़ा सा फल खाने को दो। लेकिन दाएं मुंह ने उसे कुछ खाने के लिए नहीं दिया। उल्टा उसको ये कहा कि हमारा पेट तो एक ही है। अगले दिन चिड़िया फिर जंगल में खाने की तलाश में उड़ रही थी। अचानक बाएं मुंह की नजर एक लाल फल पर पड़ी। वह काफी चमकीला था। वह जैसे ही फल खाने के लिए फल के पास पहुंची, तभी एक आवाज आई, रुक जाओ, यह फल जहरीला है। यह सुनकर चिड़िया का दायां मुंह भी चौंका और उस चिड़िया के दाएं मुंह ने बाएं मुंह से प्रार्थना करी कि इस फल को मत खाओ। लेकिन बाएं मुंह को जैसे दाएं मुंह को सबक सिखाना था, इसलिए उसने दाएं मुंह की एक भी बात न सुनी और फल को खा लिया। फल खाते ही चिड़िया मृत होकर धड़ाम से गिर पड़ी। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें एक दूसरे से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए और एक दूसरे के लिए बदले की भावना भी नहीं रखनी चाहिए। इसका नुकसान कभी कभी हमें स्वयं भी चुकाना पड़ता है।